खैबर पख्तूनख्वा में बरसात ने तबाही मचा दी। बारिशों के सबब मुख्तलिफ अजला में हादसात के दौरान 17 अफराद जहाँ बहक जबकि 23 जख्मी हो गए। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में मजीद बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई की है। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में बारिश के बाइस मुख्तलिफ हादसात में 17 अफराद जहाँ बहक जबकि 23 जख्मी हो गए हैं। लोअरदीन में तौदा गिरने के बाइस 3 अफराद जहाँ बहक और 1 जख्मी हुआ। बाजोड़ के इलाके मामन में मकान की छत गिरने से 3 बच्चे जहाँ बहक हो गए हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक पेशावर एयरपोर्ट एरिया में 68 और सिटी में 65 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। सबसे ज्यादा बारिश दीर में 93 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। मर्दान तख्तबाई में 80, कलाम में 52 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। मुख्तलिफ वाक़यात में बर्फबारी के दौरान फंसे हुए सयाहों को रेस्क्यू कर लिया गया।